तो गाइस हम आज ढूंढने वाले हैं एक सुपर बाइक। तो हम उसका पता लगाने जा रहे हैं अंकल आंटी से। ये रही आंटी बता दो कोई सुपर बाइक है। बेटा अच्छा आंटी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो गाइस हमें वो बाइक मिल चुकी है, क्या डांसू लग रही है। आपकी स्वीट वगैरह अब दिखा देता हूँ इसकी। देखो अंदर से बिल्कुल मजेदार है। एक राउंड लगा के आते हैं। तो गाइस हम ना अब जा रहे हैं एक लॉस सैंटोस। तो गाइस हम लोग मिलते हैं लॉस सैंटोस में। ये देखो भाई, ये देखो क्या हाल हुआ मेरा। उसको दिखता नहीं है, एक घूसा मारता हूँ इसको, भागेगा। ये कुछ नहीं डर गया। चलो गाइस हम चलते हैं लॉस सैंटोस। इसके ऊपर से ही चला के जाऊंगा। चलो गाइस हम चलते हैं लॉस सैंटोस में। गाइस आज के लिए इतना ही। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हुई तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा और